बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। करते हैं अपना व्लॉग स्टार्ट। मैं हूं अजमल ख़ान, आप लोग देख रहे हैं दिशा बाबा का किचन। आज फ्राइडे है, आज हम करते हैं नाश्ते से अपना व्लॉग स्टार्ट। सुबह की चाय बन चुकी है। चाय आज हम पी रहे हैं शक्कर वाली, और साथ ही मैं पी रहा हूं ठंडा पानी। और आज शक्कर की चाय पी रहा हूं। मौसम चेंज हो रहा है तो सर्दियों में बड़ा ही दिल करता है शक्कर वाली चाय पीने का। तो चलें जी, शक्कर वाली चाय पीने का ये फ़ायदा है कि सर्दियों में इसका हाजमा बहुत ही जल्दी हो जाता है और दिन बहुत ही छोटे होते हैं। इसमें ये है कि कम खाया जाता है, तो सुबह को भी, तो इसीलिए सुबह को भी शक्कर की चाय और शाम को भी शक्कर की चाय। तो ये हमारी शाम की चाय है, सुबह की चाय नहीं है। तो इसीलिए हम पीते हैं सर्दियों में शक्कर वाली चाय, और बड़ा ही मज़ा आता है इसका। और साथ ही बना ली थी हमने चिकन बिरयानी, और बड़ी मज़ेदार और बड़ी कलरफुल बिरयानी बनाई थी चिकन वाली। और हम चले गए थे हुसैना गई बाज़ार, तो दिशा की दवाई लेनी थी हमने, दम करवाना था, और कुछ घर के लिए सामान लेना था हमने, फ़िश वगैरह लेनी थी और घर के मसाले वगैरह लेने थे। तो हुसैना गई से वापसी पर हमने लिया है फ़िश, त्रिकांड लिया है। त्रिकांड लेके तो हम पहुंच गए हैं घर। घर पहुंच के इसको हम करते हैं वाश। ये देसी त्रिकांड मिल गया था हमें, दरिया वाला, बड़ा ही प्यारा और छोटा छोटा मिल गया था, बहुत ही अच्छा, नीट और बिल्कुल ताज़ा। तो इसकी आपको देते हैं आज रेसिपी। तो इसको हमने वाश कर लिया है। वाश करके तो इसको एक टोकरी में डालेंगे, और साथ ही हम बना लेंगे लहसुन और हरी मिर्चें। तो इसको कुक करने के लिए सिर्फ लहसुन चाहिए, और थोड़ी सी हरी मिर्च चाहिए, और दही चाहिए, और स्पाइसी मसाले चाहिए। तो लहसुन को हमने साफ़ कर लिए। साफ़ करके तो इसे हम दोहरी सोटे में कूटेंगे, कूट के, और साथ ही इसके हरी मिर्चें भी ग्राइंड कर लेंगे, और साथ ही तकरीबन 1 इंच अदरक का टोटा लेके उसको भी साथ ही ग्राइंड कर लेंगे दोहरी में। तो अदरक जैसे हमारी ग्राइंड हो जाएगी तो एक कढ़ाई ले लेंगे हम। कढ़ाई लेके उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल डाल के तो ये जो हम लहसुन का पेस्ट बना रहे हैं ये जाएगा उस कढ़ाई में। तो कढ़ाई में चला जाएगा लहसुन, इसको हम कर लेंगे 10 मिनट के लिए फ्राई। इसका जब थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा तो फिर इसमें जाएगी दही, और दही डाल के और इसमें डालेंगे स्पाइसी मसाले। तो लहसुन का पेस्ट तैयार हो गया है, इसको हम तैयार कर रहे हैं, और इसमें तकरीबन हरी मिर्चें भी हमने डाल दी हैं 5-6। तो ना ही इसमें डालेंगे, तो ना ही इसमें जाएंगे टमाटर, और ना ही इसमें जाएगा प्याज, और ना ही इसमें जाएगा कोई फालतू चीज़। तो ये जो होते हैं त्रिकांड दरिया के, ये बड़े छोटे से होते हैं और बहुत ही ये नाजुक से होते हैं। इन्हें बड़े प्यार से और एहतियात से बनाना पड़ता है। तो ये सिर्फ बनेंगे लहसुन में, और इसमें जाएगा दही, और दही में तकरीबन हम 1-2 टमाटर ग्राइंड कर लेंगे। तो साथ ही हमने ले लिए मसाले, ये मोटी मिर्च, और इसमें रेड पाउडर, और इसमें लिया है हमने धनिया, और इसमें लिया है हल्दी, और इसमें लिया है नमक, और दालचीनी, बड़ी इलायची, और इसमें लिए हैं हमने ज़ीरा, और अदरक का पेस्ट बना लिए हमने लहसुन का। तो कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई को चढ़ा के तो जो अदरक लहसुन का पेस्ट हमने तैयार किया है ऑयल डाल के तो इसे करेंगे फ्राई हम। फ्राई करने के बाद फिर इसमें जाएगा तकरीबन ये जो दही का हमने मिक्सचर बनाया है, टमाटर और दही। और ये बड़ी ही प्यारी रेसिपी है, और बहुत ही छोटी रेसिपी है, और झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है। इस पर आपको इतना टाइम नहीं लगता, और ना ही लगाना है। फिर मैंने 2 टमाटर भी ग्राइंड कर लिए हैं, ग्राइंड करके दही में डाल दिए, और इसको मैं कर रहा हूँ मिक्स। और मिक्स करके और जैसे ही ये लहसुन और अदरक का पेस्ट फ्राई होता है तो फिर इसमें जाएगा ये दही और टमाटर। तो लहसुन हमारा गोल्डन ब्राउन होना लग गया है, ये देखें आपके सामने फ्राई हो चुका है। तो जैसे ही ये फ्राई होता है तो आगे हम बनाते हैं फिर रेसिपी, और आपसे पहले भी शेयर कर रहे हैं और बाद में भी फिर शेयर करते हैं। ये देखें ये बड़ा प्यारा सा गोल्डन ब्राउन हो रहा है, इसका कलर चेंज हो रहा है।
तो इधर से हमने सारे रेसिपी के लिए सामान तैयार कर लिया है, ये देखें। तो इसको हल्की आंच पे आपने फ्राई करना है, आंच जो है बहुत ही हल्की हो। तो अब इसमें जाएगा ये त्रिकांड जो हमारा धुला पड़ा था, डाल के पहले इसको करेंगे फ्राई हम इसी अदरक लहसुन के पेस्ट में और ऑयल में। तो चलें जी, इसको करते हैं फ्राई। पहले हम 5 मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेंगे ताकि इसकी जो स्मेल वगैरह है वो ख़त्म हो जाए और जो हमारा लहसुन और अदरक का पेस्ट है वो इसमें रच बस जाए। तो इसको हमने इतनी देर नहीं कुक करना, बहुत ही कम टाइम और शॉर्ट टाइम में ये होगा तैयार। ये बड़ा नाजुक होता है और बहुत ही ये नरम होता है। तो फ्राई करके इसमें सबसे पहले जाएंगे ये स्पाइसी जो मसाले हम आपको दिखा रहे हैं, ये मसाले इसमें जाएंगे। मसाले डाल के और फिर इसे करते हैं फ्राई। मसाले आपके सामने हैं, अदरक का पाउडर, सूखा धनिया और ज़ीरा, नमक, हल्दी, धड़ा मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च और दालचीनी और बड़ी इलायची। ये देखें मसाले चले गए हैं इसमें। तो बस अब इसे करते हैं फ्राई, जल्दी जल्दी फ्राई करके। ये देखिए आपके सामने इसे हम कर रहे हैं फ्राई बहुत ही लाइट आंच में और बहुत ही आहिस्ता से। और अब इसमें जो दही हमने तैयार की है, दही और टमाटर का पेस्ट वो डाल के तो बस इसे फ्राई करते हैं हम। तो चलें जी, इसे फ्राई करते हैं और फ्राई करके ठीक है फ्राई कर लेंगे इसे अच्छी तरीके से। जो हमारा मसाला है वो कुक हो जाएगा और साथ ही त्रिकांड कुक हो जाएगा। ठीक है, फ्राई में ही कुक हो गए। ज़्यादातर हमने इसको फ्राई में ही कुक करना है, मसाले को भी और त्रिकांड को भी। तो ये जैसे ही फ्राई होता है 15-20 मिनट इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करके तो हम इसमें डालेंगे तकरीबन 1-2 गिलास पानी के डाल के और इसे 5 मिनट के लिए फिर कुक करेंगे और फिर इसे हम कर देंगे डन। तो चलें जी, इसे यही 15-20 मिनट जो हमने इसे करना है फ्राई, उसी में ये कुक हो जाएगा और उसी में ये मसाले कुक हो जाएंगे हमारे। तो उसी में ये हमारा सालन कुक हो जाएगा। तो ग्रेवी के लिए हम इसमें सिर्फ डालेंगे 1 या 2 गिलास पानी के। तो उसमें सिर्फ 5 मिनट या 10 मिनट हम इसे कुक करेंगे। कुक करके तो इसे हम कर देंगे डन। तो माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा ये फ्राई हो रहा है, कुक हो रहा है आपके सामने। ये देखें ऑयल अब अलग होता जा रहा है और ये त्रिकांड जो है वो इसमें कुक होता जा रहा है और मसाला भी कुक हो रहा है इसमें। तो बस इसे अब डन करते हैं और इसे फाइनल करते हैं। ज़्यादा देर इसलिए हम इसमें चमचे नहीं मारेंगे और ना ही इसे कुक करेंगे क्योंकि ये फिर टूट जाता है, ये बारीक हो जाता है, ये कीमा बन जाता है त्रिकांड। क्योंकि ये बहुत ही छोटा सा और बड़ा नाजुक सा ये होता है। ठीक है, तो इसीलिए हमने इसे शॉर्ट टाइम में तैयार करना है। तो माशाल्लाह से सालन डन हो चुका है, इसे हमने कुक कर लिया है और अब आपके सामने डिश आउट भी कर दी है और साथ ही हमने चपाती तैयार कर ली है। और माशाल्लाह से ये बहुत ही प्यारा और आला और लजीज और लज़्ज़त भरा ये हमारा सालन तैयार हुआ था। तो चलें जी, इसी पॉइंट पे हम आपको देते हैं कावा। आजकल के बदलते मौसम के लिए जो खांसी, छाती पकड़ जाती है, ज़ुकाम, नज़ला, रेशा, बलगम, तो उस हवाले से हम आपको दे रहे हैं एक कावा। कावा हम ऐसे बनाएंगे कि इसकी रेसिपी आपसे करते हैं शेयर। तकरीबन 2 गिलास हम पानी के ले लेंगे। अगर एक बंदे ने पीना है तो 1 गिलास लेने, अगर 2 बंदों ने पीना है तो 2 गिलास लेने। तो हम बना रहे हैं 2 गिलास के लिए। 2 गिलास ले लेंगे शीशे वाले जो आम साइज़ के गिलास होते हैं घर में पानी पीने के लिए। तो एक सॉस पैन में तो चलें जी, एक सॉस पैन ले लें, उसमें आप ये पानी के 2 गिलास डाल दें और 2 गिलास लेके सॉस पैन में डाल के इसको आपने रखना है चूल्हे पे। चूल्हे पे रख के और पानी को देना है आपने उबाइल। तो जैसे ही पानी को उबाइल आता है सबसे पहले इसमें जाएगी दालचीनी। सबसे पहले आपने दालचीनी डालनी है और उसके बाद फिर आपने डालनी है इसमें अदरक। अदरक डालने के बाद फिर आपने 3 जवे डालने हैं इसमें लहसुन के। 3 जवे लहसुन के डाल के तो फिर इसमें आपने डालनी है जो 2 शाशे पड़े हैं ग्रीन टी के, वो डालने हैं। फिर आपने हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी डालनी है और तकरीबन 1 टीस्पून आपने इसमें डालनी है शक्कर।
और कहवे के लिए जो चीज़ें चाहिए वो हमने आपसे शेयर कर दी हैं, कैमरे के सामने आपसे शेयर कर रहे हैं और आपको दिखा रहे हैं जो जो चीज़ें हमें चाहिए, और बनाने का तरीका भी हमने आपको बता दिया है। तो चलें जी, जैसे ही पानी को उबाल आता है और ये चीज़ें आपके सामने हम पानी में डाल रहे हैं, तो सारी चीज़ें डाल के तो फिर हमने इसको सिर्फ 3 मिनट के लिए उबाल देना है, जोश देना है हमने। तो उसके बाद ये हमारा कहवा हो जाएगा तैयार। तो 3 मिनट के लिए जोश दिला के गर्म करके इसको आंच कर देनी है बंद करके। तो आपने कहवा डाल लेना है चाय वाले कपों में डाल के, और आपने इसी पॉइंट पे आप चाहे तो नींबू भी रख सकते हैं, साथ डाल सकते हैं। आप माखी डालना चाहें तो वो भी, शहद भी डाल सकते हैं इसमें। लेकिन अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें ना हों तो जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई हैं रेसिपी के लिए वो भी बहुत है, वो मुकम्मल है, ठीक है। उसकी जगह पे आप शक्कर इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखें, ये आपके सामने तैयार हो रहा है और सिर्फ हमने इसको 3 मिनट कुक करना है, 3 मिनट पकाना है इसको हमने। उसके बाद ये हमारा कहवा तैयार हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से ये आप कहवा पिएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जो बंद छाती है, जो खांसी आती है बार बार, खूँ लगी रहती है मुंह में, ठीक है, और छाती बंद हो जाती है, उसके लिए बहुत ही मुफीद है। आजकल का जैसे मौसम बदल रहा है, ठंडा पानी हम इस्तेमाल कर लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ऐसी हम फ्राई हुई चीज़ें खा लेते हैं, तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट और बहुत ही आला है ये, ठीक है। एक दफ़ा आप ज़रूर ट्राई करें, अपने घर में करें, अपने बच्चों के लिए करें, ठीक है। तो इससे ये है कि आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। तो वीडियो हमारी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें।